यह वीडियो एक ऐसी कहानी को दर्शाता है जिससे ये भी साबित होता है कि हमारे ज़िंदगी में किसी कीमती चीज़ का ना होना भी हमारे ज़िंदगी जीने का एक उपहार साबित हो सकता है।
बहिरा आ रहा है। अरे भैया चलो इधर चल फिल्म लगा लो ना दिखे बाबू। ए भैया रे लगा ले रे। अरे सलमान भैया, खान वाला- ए भैया सलमान खान वाला भैया का चल चल भैया चल फिल्म देख चल ए भैया फिल्म देख चल भैया का चल आ जाएगा इधर आओ। भैया चल फिल्म देखे चल चल समुद्र खाएंगे उधर सब चल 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 खाएंगे चल फिल्म देख चल चल भैया रे अरे भैया मैं चलो भैया को नचाते हैं भैया को चलो भैया खुद अपने नाचेगा खुद खुद चल भैया अरे अरे बहिरा अरे साला फिर आ गए रे बहन चोद एकदम माथा खराब कर ला मारम साला तने भागले कि ना ये बहरा बार बार कहा है हे लातो झाड़ूवा बार बार यहाँ भी आ गया समझ लिया है